अगर आप लोग अपनी छींक को रोकते हो तो समझ जाओ आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा बड़ी बैड वार्निंग है। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग जो होते हैं ना अपनी छींक को बहुत ही ज्यादा अनहाइजीनिक तरीके से रोकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अक्सर आप लोगों के नाक में जो है ना कुछ गंदगी चली जाती है, जिससे आप लोगों के बाल कोशिश करते हैं उन सारी गंदगी को बाहर निकालने के लिए, पर आप लोग उस छींक को रोक लेते हो, जिससे आप लोगों की बॉडी में ना बहुत ही ज्यादा अनहाइजीनिक चीजें होने लग जाती है। आप लोगों की बॉडी में बहुत ही ज्यादा प्रभाव पड़ता है, मतलब बहुत ही ज्यादा गंदी चीजें होने लग जाती है, जिससे आप लोगों के शरीर में बहुत ही ज्यादा नुकसान होता है। अगर आप लोग अपनी छींक को रोकते हो तो कमेंट में हैशटैग छींक जरूर लिख दो दोस्तों, अगर आप लोग अपनी छींक को रोकते हो तो। आप लोग ये फैक्ट कैसा